तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप लोग ठीक ठाक होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस आज हम दिखाने वाले हैं आपको कि फायर सर्विस हमारा कैंप में आया है, फायर सर्विस है। सो गाइस हम दिखाने वाले हैं तमीमी का कैंप है, ये कैंप 2 है। हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर नियम प्रोजेक्ट का अंदर में है। सो यहाँ पर सऊदी अरब में नियम प्रोजेक्ट जो चल रहा है 200 किलोमीटर में, उसी प्रोजेक्ट पर हम लोग हैं और यहाँ का हम वीडियो दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं ये कैंप के अंदर में कैसा कैसा कैंप है यहाँ पर, और गार्डन भी बना कर रखा है। यहाँ पर कितना अच्छा अच्छा गार्डन है, साफ़ सफाई में पूरा फुल सर्विस दे रहा है यहाँ पर इस कैंप में। तो आप देख सकते हैं कितना मस्त है ये एरिया। आप देख ही रहे हैं कि बहुत सारा मतलब ये लेबर कैंप है। आपको दिखा रहे हैं हम सब कुछ। आप देखते रहिए हमारे वीडियो को, और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए।